पैर देखो बराबर के आगे पैर नीचे वाले छोड़ो, ढीले छोड़ो, पैर ढीले छोड़ो। देखो ये दर्द तो नहीं आ रहा है? ये सो क्यों रहे? आके हंसो या हंस के बताओ या रो के बताओ। हाँ ये बता, ये दर्द तो नहीं आ रहा है? ठीक ठाक लग रहा है? अच्छा ये देखो है ना, ये ठीक है। अब तुम्हारी L-4 5 एडजस्ट करते हैं। अभी तुम्हारी लेग्स ठीक करें और लेटो। अरे लगानी पड़ रही है? इसमें ज्यादा लगानी पड़ रही है। अब ना डॉक्टर साहब ज्यादा मालूम, अब ना मालूम, जोर से बता। अब नहीं मालूम पड़ रहा ज्यादा। सही हल्का लग रहा है? भारी? हल्का हल्का। अब सही लगा ना? हाँ बस 1 मिनट चेक करो। आ आ आ आ आ